हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज फिर से स्वागत करते हैं मेरा वीडियो में आप लोगों को। दोस्तों, आज भी मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला है फॉरेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। कल में मैंने नोटिस नहीं देखा था, नहीं दे पाया, मतलब देखा नहीं था, इसलिए वीडियो नहीं अपलोड कर पाया। आज देखा था मैंने, आज देख के आज मैंने अभी फिर वीडियो बना रहे हैं आप लोगों। एक फॉरेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में अभी मैं बताऊंगा आप लोगों को। मेरा वीडियो पे जरूर रहिए, दिखा दूंगा। देखिए यही है उसका डिटेल। ऑफिस ऑफ द चेयरमैन स्टेट लेवल पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड ऑफ असम रिहाबारे गुवाहाटी 781008 नंबर SLPRB रिक्रूटमेंट कुक एक्सेट्रा फॉरेस्ट 6/13/2075 डेट कल में वो लोगों इंफॉर्मेशन तो कल में निकला था, लेकिन मैंने नहीं देखा था। 2101 कल में नोटिफिकेशन आया था, मैं देखा नहीं था। इधर पोस्ट का बारे में, एडवर्टाइजमेंट बारे में पढ़ता हूँ। रिक्रूटमेंट फॉर 52 पोस्ट ऑफ कुक, 30 पोस्ट ऑफ वाटर कैरियर, 11 पोस्ट ऑफ डूबी, 10 पोस्ट ऑफ बार्बर, 1 पोस्ट ऑफ पाम ऑपरेटर and 1 post of electrician and 1 post of plumber, 2 posts of peon, 1 post of deck runner and 1 post of jugali under the forest department, Assam। देखो दोस्त लोगों, जो अप्लाई करना चाहते हैं इधर अच्छा से सुनो। एप्लीकेशन आर इन्विटेड फॉर एलिजिबल कैंडिडेट फॉर फिलिंग up 52 posts cook, 30 posts of water carrier, 11 posts of Dhubi, 10 posts of barber, 1 post of pump operator, 1 post of electrician and 1 post of plumber, 2 posts of peon, 1 post of deck runner and 1 post of jugali under the forest department, Assam। In the pay scale are grade pay as shown against each post plus other allowance and admissible under the rules. Application must be submitted online through SLPR website www.slprassam.in. The online application will be received with effect from 23/01/2023 and the last date of receiving application will to be। दोस्तों, इसको जो अप्लाई करना चाहते हैं कर लो। ये देखो 23 कल से स्टार्ट हो गया, लास्ट डेट है 6 फेब्रुआरी हो गई। रिजनी डिमासाराव वो ओंख्रि बोखना लायगि तो आमी यहाँ अपलोड लाइमा बबा मो वीडियो मतलब नुयाबा अपलोड लाइबा खालायफागिन माने नुयाबा दुआसे नुबा कुकमेन फॉरेस्ट नि कुकमेन पोस्टबो दंबा के दुनि दुआं डिटेल्स नुदो और सेरे सेरे एप्लाई खालायमा खालाय रनिंग डिटेल्स दंथारदो नामरां स्टार्टिंग जरा 6 तारिख से कुकमेन नि फैगोबा गेरा डिटेल्स नुथारनांगौ नायला सेरे सेरे एप्लाई खालायमा खालाय एरन डिटेल्स नुथारदो पोस्ट नाजा गजा दं नाजा दं बिली दं उली दं नाई लागो सेरे सेरे नाइमा। दोस्तों, इधर ये इंफॉर्मेशन है जो अप्लाई करना चाहते हैं कर लो। देखो इधर सब कुछ डिटेल्स इधर है। जो अप्लाई मैंने कहा आप लोगों को दिखा दूंगी, आप लोगों ने देख लेना अच्छे तरह से, उसके बाद अप्लाई कर लेना। जो अप्लाई करना चाहते जल्दी कर लेना है, इसका टाइम ज़्यादा नहीं। कल में जो मैंने वीडियो रखा था उसका ही जैसे सेम है, वो भी फॉरेस्ट का ये भी फॉरेस्ट का, ये वो कांस्टेबल का, ये कुकमैन का। कल भी नोटिफिकेशन तो आया था, मैंने नहीं देखा था, इसलिए कल वीडियो नहीं दे पाया। आज दे रहा है मैं बना के, आज देखा बोल के लोगों ने देखे। जो एलिजिबल है अप्लाई कर लेना। सिग्नेचर एंड फोटो डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी इधर लिखा है। कार्ड सर्टिफिकेट ऑफ
Its admit card, certificate, HSLC or equivalent examination for the candidate who have passed HSLC and equivalent examination. Pass certificate, HSLC and equivalent examination for candidate who have passed HSLC or equivalent examination. Birth certificate issued by the competent authority and mention of para 2 above the candidate who have not appeared in HSLC matriculation. दोस्तों इधर अप्लाई करने के लिए डिटेल्स कोई जगह में 7 पास है, कोई पास है 8 पास का सर्टिफिकेट है, कोई जो अप्लाई करना चाहते हैं कर लेना। इधर भी सर्टिफिकेट के बारे में डिटेल्स है, इसके बारे में जो अप्लाई करना चाहते हैं कर लो। डिटेल्स देखा दिया मैंने। दिमासराव स्क्रिप्ट एप्लाइ खालामनांगौ मिया हायाबाबो पोस्ट बांसा बिराबो दं खालायलायगोन जादों सेरे सेरे एलिजिबल जालादो और खालायख्रिबो पोस्ट बार फाया एलि माइबा दुबि लिबानि फरेस्ट नि दे दागलै सिखां मोबाइ गुयन दागलैसे बाय ओपेन बागो लंख्रिबो एप्लाइ खालायलाय लेजेंड दिमासराव आं द एरा डिटेल्स नुगा Ora sere apply claim forest recruitment sere post dongko ora dini ami ani ang video selama mau nuya ba notification payake dini nudara dini selam ba mian payga payba disko dini mian selam ba kamot ba nuya ba dini selam ka sere apply claim wo video ani ang nudar ka detail bukan nudara sere apply claim eligible jadu ora claim la दोस्तों ऑनलाइन करना चाहते हैं कर लो। ये लास्ट डेट ये सब डिटेल्स मैंने दिखा दिया, आप लोगों ने चेक करके देख लेना। प्लीज मेरा वीडियो अच्छा लगने से लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट। आज का वीडियो इतना ही है, ठीक है, बाय बाय टिल देन।